हेलो गाइज, आपका हार्दिक स्वागत है आपके अपने मेडिकल नॉलेज यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, रैक्सकॉफ डीएक्स कफ सिरप, जिसका ब्रांड नेम होता है रैक्सकॉफ डीएक्स, जिसमें साल्ट होता है डेक्स्ट्रोमेथर्फन हाइड्रोब्रोमाइड एंड क्लोरफेनिरामिन मेलेट कफ सिरप होती है, जो खांसी में मेनली रूप से काम आने वाली सिरप होती है। इसको हमें जैसे ज़्यादा खांसी है तो 2-2 ml सुबह शाम दोपहर में ले सकते हैं, जिसकी प्राइस होती है 128.20। एक्सपायरी इसकी 26 है दोस्तों। ये जो हमें 100 रुपये में यह सिरप मिल जाती है, जिसकी MRP 128 है। ये हमें 100 रुपये में आसानी से मिल जाती है, जो एंटी एलर्जिक होती है, एंटी ट्यूसिव होती है, फॉर ड्राई कफ सिरप होती है, 100 ml की ये होती है। इसमें हम देखते हैं क्या क्या होता है। जैसे डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड होती है 10 mg होती है, मेलेट क्लोरफेनिरामिन मेलेट होता है 2 mg, और फ्लेवर्ड सिरप बेस कलर सनसेट येलो होता है। इसका डोजेज फॉर्म जिसकी हम देखते हैं, अडल्ट्स के लिए 5 ml है 4 टाइम डेली, फॉर चिल्ड्रंस के लिए अब 6 ईयर्स के 2.5 ml है। ये इसकी डोजेज फॉर्म हो गया, और इसको डेली हम 4 टाइम ले सकते हैं। फॉर चिल्ड्रन बिटवीन 2 से 6 साल के बच्चे के लिए 25 ml इसको हम दे सकते हैं 4 टाइम्स डेली। स्टोर प्रोटेक्टेड फ्रॉम लाइट एट ए टेम्परेचर नॉट एक्सीडेड 30 डिग्री सेंटीग्रेड। थैंक यू दोस्तों। यह है खांसी में काम आने वाली, कैसी भी खांसी हो उसको ठीक करने के लिए इस सिरप का उपयोग हम करते हैं। जय हिंद दोस्तों, जय भारत दोस्तों।